भाई ये चेक करो यार, बंदा कहाँ पे घुसा है। भाई पास चल के देखते हैं। भाई देख रहे हो यार, कार कहाँ पे घुसा है। भाई पूरा सीमेंट का बैरिकेड टूट गया। भाई देख रहे हो कौन सा स्पीड से बंदा नहीं मारा होगा पूरा। देख रहे हो भाई पूरा ऊर्जा पुर्जा सब कुछ निकल गया। अंदर का एयर बैग वगैरह सारा खुल गया। चेक करो भाई पूरा। होप सो गाइस किसी का कुछ हुआ नहीं होगा। 101% मेरे को लग रहा है। फैमिली वगैरह बैठे होंगे घर के, फैमिली बैठा हुआ या कोई भी बैठा हुआ, होपफुली भाई बच गए।